गुड मॉर्निंग विद्यार्थी मित्रों, કેમ છો બધા? મજામાં. ધોરણ 5 ની અંદર આપણે હિન્દી વિષયમાં 5મા ધોરણમાં મિત્રો આપણે આજે ચિડિયાઘર કી શહેર એના સ્વાધ્યાય વાત કરવાના છે. સૌપ્રથમ મિત્રો, જે કોઈ હોમવર્ક તમને આપવામાં આવે છે એ વ્યવસ્થિત રીતે જો પૂર્ણ નહીં કરો તો પછી એની અંદર તમને આવડે અને ના આવડે એવી પરિસ્થિતિ સર્જાશે. તમારે તમારા હોમવર્કમાં રોજે રોજ જેટલું આપીએ છીએ એ વ્યવસ્થિત કરી લેવાનું છે. જો તે નહીં કરો તો તકલીફ શું પડશે એ ખાસ જુઓ. હિન્દી વિષય છે, એમાં વાંચતા લખતા ને બોલતા નહીં આવડે, ગમે તેટલું સારું શીખતા હોઈએ તો બી. તો એના સોલ્યુશન રૂપે તમારે રોજે રોજ જે આપીએ એ કરતું જવાનું છે. સમજાઈએ તમને? અને વિડીયો તમને મોકલીએ છીએ, રેગ્યુલરલી તમારે એમાં ધ્યાન આપવું પડશે. બરાબર છે? રોજે રોજ ધ્યાન આપી, રોજે રોજ જે કરાવીએ એ રોજ રોજ તમારે કરી લેવાનું છે. તો આજના સેશનમાં આપણે પેજ નંબર 29 પક્ષી, ત્ર, પત્ર, નેત્ર, પુત્ર, જ્ઞ, આજ્ઞા, જ્ઞાન, પ્રજ્ઞા. જ્ઞને બધા જ્ઞ પણ કહે છે. આજ્ઞા, જ્ઞાન, પ્રજ્ઞા. પછી છે સ્ર, શ્રમ, પરિશ્રમ, વિશ્રામ. પઢીએ વગર લખીએ મક્ખન, મક્ખી, તો ક અને ખ જે મિક્સ થાય બરાબર એ જ. પછી મચ્છર અને મગર મચ્છ, તો ચ અને છ, ચ અડધો અને છ આખો. ચિઠ્ઠી, ગઠ્ઠર, ટ અડધો અને ઠ આખો. બરાબર. પેજ નંબર 30 ઉપર નિમ્નલિખિત અશ્વ પડકર પ્રશ્નો કે ઉત્તર દીજે. કુછ અજબ કુછ ગજબ. અગર આપ કભી ગૌર કરેંગે તો આપકો પતા ચલેગા કે છોટે બચ્ચે અપની પંખો કો એક મિનટ મેં ઓસતન 1 થી 2 બાર છપકાતે હૈ, જબકિ વયસ્કો મેં યહી સંખ્યા કરીબ 10 હોતી હૈ. અગર આપ કભી ગૌર કરેંગે એટલે જો તમે ગૌર કરશો એટલે જો તમે આની ઉપર ધ્યાન આપશો એટલે કે આપ કભી ગૌર કરે એટલે તમે ધ્યાન આપશો. જો તમે ધ્યાન આપશો તો આપકો પતા ચલેગા કે તમને ખબર પડશે કે છોટે બચ્ચે એટલે કે નાના બાળકો અપની પલકો એટલે કે પોતાની પાંખોને એક મિનિટમાં ઓછામાં 1 થી 2 વાર ઝપકાવે. એક મિનિટમાં માત્ર 1 કે 2 વાર જ પટપટાવે છે, જબકિ વયસ્કોમાં એની સંખ્યા કરીબ 10 હોતી હૈ. જ્યારે મોટી ઉંમરના વ્યક્તિઓમાં આ સંખ્યા ઓછામાં ઓછી 10 હોય છે. એટલે કે નાના બાળકો 1 થી 2 વાર પલકમાં પલકારા મારે છે અને મોટા હોય એક મિનિટમાં 10 વાર પટપટાવે છે. हमारे शरीर को एक वक्त का खाना पचाने या हजम करने में करीब 12 घंटों का समय लगता है. अपना शरीर में एक वक्त नो एक जवार नो खावा नो पचावा मा या हजम करने में ले हजम करवा मा लगभग 12 कलाक जेटलो समय लगे. क्या आपको पता है कि हमारे यानी मानव शरीर में नाक व कान दो ऐसा है जिनका आकार पूरे जीवन काल तक बढ़ता ही रहता है. શું તમને ખબર છે કે આપણો એટલે કે માણસનો એના શરીરમાં નાક અને કાન એ બે એવા અંગ છે જેનો આકાર પૂરા
પદ્ધતોજ રહેશે સમજાણ મિત્રો ચાલો આની ઉપરથી આપણે પ્રશ્નનો જવાબ આપવાના છે છોટે બચ્ચે ઓર વયસ્કો કે પદ કે ઝપકને મે ક્યા અંતર હે છોટે બચ્ચે 1 મિનિટ મે 1 સે 2 બાર ઝપકી વયસ્ક 1 મિનિટ મે 10 બાર ઓસતમ એટલે કે આશરે પલક ઝપકાતે હે સમજો ને વયસ્ક 10 બાર ઓર બચ્ચે 1 સે 2 બાર 1 મિનિટ મે પલક ઝપકાતે હે ઓસતમ हमारे शरीर का कौन सा कार्य करने में 12 घंटे लगते हैं हमें अपना एक वक्त का खाना पचाने या हजम करने में 12 घंटों का समय लगता है खूब सरल छे मित्रों ध्यान रखो नेक्स्ट शरीर के ऐसे कौन से दो अंग हैं जो पूरे जीवन काल तक बढ़ते रहते हैं मानव शरीर में नाक और कान यह दो ऐसे अंग हैं जो पूरे जीवन काल तक बढ़ते ही रहते हैं बराबर भावे एना पछी आगे कोई बहुत धीरे चलता है लोग उसे कहते हैं यह कछुए की चाल चल रहा है अब तुम बताओ कि तेज चाल चलने वाले को क्या कहेंगे तुमने समझा जे धीरे धीरे चलता हो इन्हें कछुए की चाल पे काचबानी जमती में दिन में चलते हैं तो जी बहुत झड़पती भागता हुई एक से आप ऐसा कैसे घोड़े की तरफ तेज भागता है घोड़ो से ही क्यों प्राणी से जो झड़पती दौड़वा वालों झड़पती चालवा वालों प्राणी से चिड़ियाघर में जाकर क्या क्या नहीं करना चाहिए चिड़ियाघर में जाके हमें व्यवस्था रखनी चाहिए कोई भी जानवर है उसको परेशान नहीं करना है उसको चिढ़ाना नहीं है उसे गुस्सा नहीं दिलाना है फिर कोई भी जानवर हो उसको खाना नहीं खिलाना है क्योंकि चिड़ियाघर वाले उसको खाना देते हैं समझे कोई भी खाना उसको देना नहीं है उसको परेशान नहीं करना है और जहां लिखा हुआ है कि यह प्रतिबंधित विस्तार है वहां पे नहीं जाना है चिड़ियाघर में ऐसे ऐसे छोटे छोटे जो बोर्ड लगे हुए हैं उसका हमें अमल करना है चलिए तो प्रश्नों के उत्तर अब ये पांच सवाल है इनमें दिए गए हैं चिड़ियाघर की सैर चिड़ियाघर की सैर के लिए कौन कौन आए थे तो गीता और दादाजी दोनों चिड़ियाघर की सैर पर आए थे बंदर को लोग क्या खिलाते हैं बंदर को लोग मूंगफली और केले खिलाते हैं लंगूर का मुंह कैसा होता है लंगूर का मुंह काला होता है फिर तालाब में क्या था तालाब में एक बड़ी मगरमच्छ थी तालाब में एक बड़ी मगरमच्छ तैर रहा था गीता ने किसे पत्थर बताया गीता ने कछुए के कवच को क्या बताया पत्थर बताया कछुए का रक्षक क्या है कछुए का रक्षक खोल है विदेशी पक्षी का नाम क्या था तो विदेशी पक्षी का नाम कातुआ था सबसे बड़े पक्षी का नाम क्या है सबसे बड़ी का बड़े पक्षी का नाम है शुतुरमुर्ग उदाहरण के अनुसार रेखांकित शब्दों की जगह उचित शब्द रखकर वाक्य पूरा कीजिए तालाब में हाथी नहा रहा है पेड़ पर बंदर लटक रहा है तो पेड़ पर बंदर ये लटक रही है स्त्रीलिंग का पुल्लिंग करना है और पुल्लिंग का स्त्रीलिंग तालाब में हाथी नहा रहा है तालाब में हथिनी नहा रही है रेगिस्तान में ऊंट दौड़ रहा है रेगिस्तान में ऊंटनी दौड़ रही है जंगल में मोरनी नाच रही है जंगल में मोर नाच रहा है पिंजरे में शेर दहाड़ रहा है पिंजरे में शेरनी दहाड़ रही है नीचे दिए जंगल के दृश्य के अनुसार वर्णन कीजिए तो यहाँ चित्र में से आपको वर्णन करके लिखना है जंगल में एक नदी बह रही है बहुत सारे वृक्ष हैं और वृक्ष के पास में जिराफ खड़ा है
हिरण पानी पी रहा है, ये बतख तैर रहे हैं, हाथी नदी के पास खड़ा है, शेर गुफा में है, खरगोश घास खा रहा है, एक मेमना वहां पे वृक्ष के पास है और बहुत सारे पक्षी उड़ रहे हैं। चित्र के अंदर पर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। जोर से गर्जा शेर। चिड़ियाघर में एक सींग वाला गेंडा था। तालाब में बतख तैर रही है। हरियर तोता टेटे करता है। तो मित्रों अभी चित्र पहचान कर आयत में से उसका हिंदी नाम ढूंढिए। तो यहाँ पे जो भी चित्र है उसमें से उसका हिंदी नाम ढूंढना है। पहले है शेर, फिर है मूंगफली, केला, गेंडा, भालू, मछली, फिर है मगर, फिर है चकली, गोरैया, तोता, शुतुरमुर्ग, मोर और हाथी। शब्द कोश में से शब्द ढूंढने का तरीका आगे दिया गया है। शब्द कोश में से वर्णमाला का क्रम स्वर व्यंजन भाषा सज्जता। तो यहाँ पे ख ग घ के अनुसार आपको क से गिना लिखना है। और कुछ खास बातें पुल्लिंग स्त्रीलिंग सर्वनाम विशेषण क्रिया अव्ययी क्रिया विशेषण क्रिया सकर्मक संज्ञा और अंग्रेजी। ठीक है मित्रों, तो ये दो पेजेस हम कल करेंगे। 32 पेज नंबर 29 30 31 और 32 ये हमने आज किए हैं। तो होमवर्क में आपको ये पेज 4 अपनी पाठ्य बुक अने नोट बुक पे मैं के द्वारा लगवाऊ छे बराबर। तो पूर्णता ने होमवर्क में बरकास हिंदी ना वर्मा करी लेजो। अने हवे आवता नेक्स्ट वीडियो में मळीशुं। थैंक यू।